अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज की इस वीडियो में जैसे कि मैंने कल या परसों एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कहा था कि मैं आप सबके लिए पॉपुलर जो साउंड इफ़ेक्ट्स हैं वो लेकर आने वाला हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं वही साउंड इफ़ेक्ट्स जो हैं आपको देने जा रहा हूं विद डाउनलोड लिंक्स, जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी पॉपुलर साउंड इफ़ेक्ट्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं अपनी किसी भी वीडियोस में बिना कॉपीराइट के। तो कौन से साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो इस वीडियो में ना मैं अभी से वीडियो ख़त्म करने लगा हूँ क्योंकि आगे साउंड इफ़ेक्ट चलेंगे और वीडियो ख़त्म हो जाएगी, छोटी सी वीडियो होगी। तो आज की इस वीडियो में ना इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। We